अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू रूफटॉप गोट फार्मिंग। लें जी, मिनी जो है इसने डिलीवरी कर ली है और माशाल्लाह 2 बच्चे दिए हैं। ये माशाल्लाह बच्चे देख लें, ये वाला मेल है, ये देखें जी, ये मेल है छुटकू। ये मिनी ने अपना कलर इस पे दे दिया और ये वाली जो है ये फीमेल है। ये देखें जी, ये देखें, ये फीमेल है, ये मेल है। तो ये जनाब बकरी है। बकरी जैसा आप लोगों को पता है कि काफ़ी कमज़ोर हो चुकी थी, तो अब ये कि इसको मैं मुख्तलिफ थोड़ी सी खुराक दे रहा हूँ जिससे ज़रा इसकी जो है ना एक दफ़ा भूख वगैरह वो अपनी पूरी मिटाए। हरे पट्ठे डाले हैं, चूड़ी बंडा की है, इस तरह की चीज़ें, ठीक है। फिर गुड़ और गंदम देते हैं सोने के बाद, ताकि ज़रा जानवर जो है अपनी जान में आए। तो गर्म पानी पिलाते हैं सोने के फ़ौरन बाद। तो छोटी छोटी चीज़ें हैं जो मैं आप लोगों को साथ साथ शेयर करूँ, पहले भी की हुई हैं। इनसे ये होता है कि ज़रा जानवर जो है वो फ्रेश हो जाता है। तो ये देखें, अब अपने बच्चों के पास जा रही है। मिनी का दूध हमने थोड़ा निकाल लिया था, आधा गैलन, और सोने से कोई हफ्ता पहले भी एक दफ़ा थोड़ा सा निकाला था, क्योंकि बहुत ज़्यादा इसने दूध उतार लिया था। ये जनाब इस बकरे के बच्चे आए हैं, ये वाला जो टेडा। तो लास्ट अगर आपको पता हो, सुबह जो महीने का पहला सुबह था, वो जो लास्ट ईयर कुर्बानी पे बकरा दिया था नागरा, उसने जो है ना उसकी एक पार्ट मनी ने दी थी। तो इस लिहाज से मैंने तो ये नतीजा निकाला है कि जो मिनी है ना, जिसको कहते हैं कि पेट की साफ, ये वो बकरी है कि जैसा नर छोड़ा जाए वैसा ही ये जो आगे से रिजल्ट देती है। तो अभी दोनों बच्चे जो हैं, ये देखें, इनके कान भी छोटे हैं और इनको देखने से फील भी होता है कि ये टेडी टाइप में आ रहे हैं, ठीक है। मिनी की माँ, जिन लोगों ने पहले से वीडियोस देख रहे हैं उनको पता है, काली डब्बी बकरी थी मेरे पास, वो इसकी माँ थी। तो माशाल्लाह हवाना वगैरह देखें इसका कैसा है, इसने बहुत बेहतरीन दूध उतारा हुआ था। ये कमज़ोरी की वजह से जो है ना दोबारा इतना दूध अभी नहीं उतारा, लेकिन इंशाल्लाह सेट हो जाएगी। और ये बच्चे आप लोग देखें, ये बिल्कुल जो हैं वो टेडी टाइप के बच्चे हैं। फेस भी देख सकते हैं, बिल्कुल बाप जैसा इन्होंने फेस लिया, दोनों नहीं। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट हुआ अगर मिनी का मेरे पास हुआ तो इसको किसी मुनासिब बकरे से लगाऊंगा। बहुत बड़ा बकरा तो नहीं यूज़ होगा क्योंकि मिनी खुद छोटी है, लेकिन ये कि उतना नस्ली बकरा होगा तो इंशाल्लाह आगे अच्छा रिजल्ट जो है ना वो आएगा। तो 2 दिन बच्चों को मैंने एक दफ़ा जब ये सुबह थे पैदा हुए थे उस टाइम पिलाया था, और उसके बाद कोई 2-3 घंटे बाद मैंने दोबारा पिलाया था। कल रात को ये सोए हैं कोई 10 बजे के राउंड, फिर 12 बजे एक दफ़ा पिलाया, थोड़ा सुबह पिलाया। अभी जो है ये इसने मेल ने पी लिया दूध, और जो ये फीमेल है इसने अभी दूध नहीं पिया। ये आप लोग देख सकते हैं, एक थन में कम है, एक में ज़्यादा है। तो मैं ट्राई करूँगा अगर ये दूध पी ले। तो मौसम रात को ठंडा था, थोड़ा बारिश काफ़ी होती रही है। मैंने हीटर लगा दिया था इनको अंदर पिंजरे में, और इनको मैं बल्कि आपको दिखाता भी हूँ। मैंने इसको यहाँ पे शिफ्ट कर दिया था शेरू के साथ। तो ये अभी मिनी ने पानी गिरा दिया था जिसकी वजह से इतनी गिला हुआ है, इसलिए मैंने बाहर भी निकाला हुआ है। ये पिंजरा सेट किया हुआ है बच्चों का, इसके अंदर पराली डाली हुई है जैसे शेरू के लिए किया हुआ था, सेम वही चीज़। हीटर भी लगा हुआ है, तो रात को हीटर चलता रहा था। आज रात भी देख लूँगा, अगर ज़रूरत है तो हीटर चलता रहेगा। मैंने कहा आप लोगों को दिखा दूँ। और बड़ी बकरी माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वो भी ठीक ठाक। ये देखें जी, बड़ी बकरी है, अल्लाह खैर रखे। महीने तक इसने सुना है, इसने भी हल्का हल्का हवाना जो है अब अपना जाहिर करना शुरू कर दिया, बनाना शुरू कर दिया। तो चलें फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होती है। आप लोगों को मैं बच्चों का जो है शौक करवा दूँ। माशाल्लाह बड़ा जो है ना पैटर्न इसका मज़े का आया है। वो देखें, दुम पे जहाँ पे जोड़ी है वहाँ पे वाइट डॉट है, सर पे वाइट है, बाकी ये इस तरह कक्का सा रंग है। हल्का फुल्का मकड़ा भी कह सकते हैं, मकड़ा तो नहीं खैर आएगा ये, लेकिन हल्का फुल्का टच। ये देखें बच्चा रेस्ट कर रहा है माशाल्लाह।
चलें इंशाल्लाह फिर मुलाकात होती है। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।